गर्म कर जाएगी। और कई बार तालमेल नहीं बैठता है तो वो सदगर्म का भी हिस्सा बन जाता है। तो इसलिए जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। आप इसे लेने के बाद आप देखेंगे आपके गले में तो साथ में सही होगा ही होगा, साथ में आपका जो सर दर्द है वो भी ठीक हो जाएगा, जुकाम है वो भी ठीक हो जाएगी, खांसी है वो भी ठीक हो जाएगी। अगर वीडियो ज़रा सा भी पसंद आई हो तो इसे एक लाइक ज़रूर दें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपनों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि औरों को भी इस जो है गले की तरह से उनको भी फ़ायदा मिल सके। मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप लोग देखते रहिए मीनू गुप्ता किचन। थैंक यू।